देंगे, पैरों थले अग मचा देंगे अग। ए ओने बासवे जिने सवा लख नाला एक लड़ाया एक का। इस करके ध्यान मारनी सेंटर दिया सरकारे, ए पंजाब दे बहादुर लोग ने इन्होंने कदे भी झूठा नहीं करना हक चा। मोदी साहब पंजाबी करतार दे बहुत पक्के ने, थानू भी पता के जिस दिन चीन च चपेड़ा मार मार के फौज नू अंदर तकता सी, तुसी राजस्थान तो सिख रेजिमेंट उत्ते भेजी सी चीन दे बॉर्डर ते, उदों बाद अज तक ठल पई हुई है उत्थे। सो इस करके याद रखियो वो भी पंजाबी ने। ਇਹ ਵੱਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਢਾਉਣ ਲਈ ਚੀਕਾਂ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਮਿੱਤਰੋ, ਨਵਾਂ ਤਰੀਕਾ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਜੀਓ ਦਾ ਸਿਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਪੋਰਟ ਲਿਖ ਕੇ 1900 ਤੇ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਹੁਣੀ ਕਰਕੇ ਹਟਿਆ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਕਾਲ ਆ ਗਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਉਂ ਬਦਲਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅੰਬਾਨੀ ਅੰਕਲ ਹਮਾਰੇ ਖੇਤੋਂ ਮੈਂ ਟਰਾਲੀ ਬੈਗ ਲਈ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੀ ਕਿਆ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂ ਤੋ ਪੱਠਿਓਂ ਕੀ ਫਾਂਟ ਮੈਂ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਦਾਤੀ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠ ਜੇ, ਹਮੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ। ਕਹਿੰਦੀ ਕਿਆ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ? ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਤਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਨਹੀਂ ਆਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਹੀ ਤੋਂ ਬਾਤ ਹੈ, ਟਰੈਕਟਰ ਆਤਾ ਨਹੀਂ, ਬੂਥਾ ਖੇਤੋਂ ਕੀ ਤਰਫ ਚੱਕ ਲਿਆ। ਕਹਿੰਦੀ ਸਰ ਆਪ ਪੋਰਟ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫੋੜ ਦੀ ਵੀ ਕਰੂੰਗਾ, ਕੱਟ ਕੀ ਪਊ। ये बताइए कि ये फार्मर्स को इतनी फंडिंग कहाँ से मिल रही है, पिज्जा खाने के लिए, बड़े बड़े लंगरों में बैठने के लिए, इतने सारे मसाज चेयर्स पे बैठने के लिए। के मन जो है कनाडा तक के जो राष्ट्रपति है उसने भी सिखों का एहसान माना, लेकिन हम हिंदुओं ने फिर भी वो एहसान नहीं माना। और आज हम पूछ रहे हैं कि सिखों के पास फंडिंग कहाँ से आ रही है। अगर इन्होंने अपने लिए आज अगर आज पहली बार देश में ऐसा तेरे सामने ठोक के जाना नहीं जेड़ा तेरे विच बोलदा। सत श्री अकाल दोस्तों, मैं कुलविंदर सिंह एक बार फिर तो हाजिर हाँ इस वेले दे कुछ खास अपडेट लैके हुण दे अपडेट्स की लड़ी दे विच। ते बिना तुहाडा ज़्यादा समा ले चलो शुरू करदे हां अज दे अपडेट्स की लड़ी नू। दोस्तों जिवें कि आपां तुहानू कल रात वाले अपडेट्स की लड़ी दे विच इह अपडेट दित्ता सी कि किस तरह पागल रोहतागी उर्फ पायल रोहतागी ने अपने सोशल मीडिया ते एक लाइव वीडियो दे राही दिल्ली दे बॉर्डर ते चल रहे संघर्ष दे विच जो पीजे दा लंगर लग्या होया ते लंगर प्रथा ते अपने माड़े शब्दां दे राही कुछ किंतु परंतु कीती सी। ते दोस्तों उस तो बाद हुण पायल रोहतागी दा चंगी तरह इंजन होया एक हिंदू वीर द्वारा ही जिसने कि लंगर प्रथा की अहमियत दसी है। ते दोस्तों पायल रोहतागी की बेशर्मी की हद तुसी ਇੱਥੋਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਾਇਲ ਰੋਹਤਾਗੀ ਨੇ ਇਸ ਹਿੰਦੂ ਵੀਰ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਕਲਿੱਪ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਅਕਾਊਂਟ 'ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਟ੍ਰੋਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਝਲਕ ਮਾਰੋ ਪਾਇਲ ਰੋਹਤਾਗੀ ਦੀ ਉਸ ਵਿਵਾਦਿਤ ਵੀਡੀਓ ਕਲਿੱਪ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਉਸ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਅਪਡੇਟ ਸਮਝ ਆ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਸ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਲਿੱਪ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਇਲ ਰੋਹਤਾਗੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਠੋਕਵਾਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਸ ਦੀਆਂ ਇੰਨਾ ਮੂੰਹ ਫੱਟ ਅਤੇ ਬੇਸ਼ਰਮੀ ਭਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਲਈ। ਨਮਸਤੇ, ਮੈਂ ਹੂੰ ਪਾਇਲ ਰੋਹਤਾਗੀ, ਮੇਰਾ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾ ਕੇ ਲਈ। ਜੀ ਹਾਂ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾ, ਮੁਝੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਅਬ ਲਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਡਫਰ ਹੈ। ਇਸਕੋ ਪੀਜ਼ਾ ਕੌਣ ਦੇ ਰਹਾ ਹੈ? ਇਹ ਜੋ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੰਗਰ ਲਗ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਨਕੀ ਫੰਡਿੰਗ ਕਹਾਂ ਸੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਫਾਰਮਰਸ ਕੋ ਮਸਾਜ ਚੇਅਰ ਮੇ ਬਿਠਾਨੇ ਕਾ ਜੋ ਸਾਜਿਸ਼ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ, ਵੋ ਕੌਣ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ? ਮੁਝੇ ਲਗਾ ਕਿ ਇਹ ਫਾਰਮਰਸ ਰੀਅਲ ਫਾਰਮਰਸ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਰੀਅਲ ਫਾਰਮਰਸ ਕੋ ਆਪਨੇ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਬਿੱਲ ਆਪਕੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ, ਇਹ ਬਿੱਲ ਆਪਕੀ ਜ਼ਮੀਨੇ ਜ਼ਬਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਬਿੱਲ ਹੈ। ਤੋ ਮੁਝੇ ਇਹ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਇਹ ਫਾਰਮਰਸ ਕੋ ਇਤਨੀ ਫੰਡਿੰਗ ਕਹਾਂ ਸੇ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਪੀਜ਼ਾ ਖਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੰਗਰੋਂ ਮੇ ਬੈਠਨੇ। ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਜੋ ਦੋਗਲਾ ਨੇਚਰ ਹੈ ਨਾ ਆਪਕਾ, ਇਹ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਆਪਨੇ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਿਆ ਦਿਆ ਫਾਰਮਰਸ ਕੀ ਫੰਡਿੰਗ ਕੇ ਲੀਏ, ਤੋ ਇਹ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਿਆ ਕੇ ਉਪਰ ਆਪਕੋ ATG ਮਿਲਾ ਹੋਗਾ ਨਾ, ਆਪਨੇ ਟੈਕਸ ਬੈਨੀਫਿਟ ਲਿਆ ਹੋਗਾ ਨਾ, ਔਰ ਸਾਥ ਸਾਥ ਮੇ ਅੱਛੇ ਇਨਸਾਨ ਬਨਨੇ ਕਾ ਟੈਗ ਵੀ ਲਗਾ ਲਿਆ। ਆਪ ਮੁਝੇ ਬਤਾਈਏ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਫੰਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਫਾਰਮਰਸ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀ, ਇਹ ਫੰਡਿੰਗ ਕਹਾਂ ਸੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਕਿ ਆਪਕੋ ਲਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇੱਕ ਰੋਂਗ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕਰੇਂਗੇ? ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕੀਆ ਹੈ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ, ਮਗਰ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਬਿੱਲ ਕੋ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੇ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪ ਇਹ ਨੈਰੇਟਿਵ ਫੈਲਾ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਿੱਲ ਕਿਸਾਨੋਂ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ। ਤੋ ਕਿਆ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾ ਆਪਨੇ ਅਭੀ ਤੱਕ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਕਿ ਬਿੱਲ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਪ ਇੱਕ ਗਲਤ ਨੈਰੇਟਿਵ ਫੈਲਾ ਰਹੇ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਕੋ ਆਪਕੀ ਪਿਕਚਰੋਂ ਕੀ ਫੰਡਿੰਗ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਵੋਹੀ ਫੰਡਿੰਗ ਸੇ ਜਿਸ ਫੰਡਿੰਗ ਸੇ ਹਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਫਾਰਮਰਸ ਕੋ ਪੀਜ਼ਾ ਮਿਲ ਰਹਾ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ ਇਸੇ ਪਾਇਲ ਰੋਹਤਾਗੀ ਦੀ ਉਹ ਵਿਵਾਦਿਤ ਵੀਡੀਓ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੰਗਰ ਅਤੇ ਜੋ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ
अपने कुछ मंदे शब्द अपने सोशल मीडिया अकाउंट की लाइव वीडियो के दसे सन, जिस तो बाद पायल रोहतागी का काफ़ी ज़्यादा विरोध भी हो रहा है। तो दोस्तों, पायल रोहतागी की बेशर्मी की हद का अंदाजा तुसी इस गल तो लगा ही सकते हो कि पायल रोहतागी के इस विवादित वीडियो तो बाद एक हिंदू वीर ने पायल रोहतागी लंगर प्रथा की अहमियत बारे दसिया। तो पायल रोहतागी ने उस वीडियो भी ट्रोल किया अपने सोशल मीडिया अकाउंट की स्टोरी के कैप्शन पा के। हुण तुहानू लै चलदे आ पायल रोहतागी वल्लों शेयर की गई उस वीडियो क्लिप वल, ते नाल ही तुसी देख लियो कि उस द्वारा किस तरह की कैप्शन यूज़ की गई है। तो तुसी इस तरह की मूँह फट ते अनभगत बारे अते पॉलिश मार बारे अपने विचार कमेंटा दे विच जरूर दस के जाना कि तुहानू की लगता है कि यह दिमागी तौर पर पैदल है या फिर जो इस तरह के यह विवादित वीडियो पा रही है इसके पिछे कोई होर कारण है। लाखों लोगों के लिए लंगर की सेवा के लिए तब किसी ने यह सवाल नहीं किया, जब केरल में बाढ़ आई तब किसी ने यह सवाल नहीं किया। निरंतर 4 महीने जो लॉकडाउन में सिखों ने जो है पूरे भारत की, देश और विदेश की, जहां तक कि कनाडा के मन जो है कनाडा तक के जो राष्ट्रपति है उसने भी सिखों का एहसान माना, लेकिन हम हिंदुओं ने फिर भी वो एहसान नहीं माना। और आज हम पूछ रहे हैं कि सिखों के पास फंडिंग कहां से आ रही है, अगर इन्होंने अपने लिए अगर आज पहली बार देश में ऐसा। दोस्तों, तुसी पायल रोहतागी दे इस बेशर्मी परे लाइव दे लई की कहोगे, अपने विचार कमेंटा दे विच जरूर दसना। जो कि सिख धर्म ते सिखां वल्लों चलाए जा रहे लंगर प्रथा ते एक उंगल चक्कण लगे, ये नहीं सोचा कि जेकर सिख धर्म ना हुंदा तां अज उह शायद पायल रोहतागी दी थां ते पायल खान हुंदी। ते दोस्तों, जिथे कि पायल रोहतागी वर्गे मूँह फट ते अनभगत जिन्हां नूं कि आपां पॉलिश मार जां फिर छिट्टे मार कहने आ, उन्हां तो इलावा एक होर इन्हां दी जात है जिस नूं कि गोदी मीडिया कह के बुलाया जांदा है, जो कि लगातार किसानां दे धरने नूं गलत तरीके दे नाल दिखाउण दी कोशिश करदा है। ते अजिही गोदी मीडिया दे एक पत्रकार दी पोस्ट नूं जस्सी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट ते शेयर कीता, जिस दे विच उसने लिखा है कि किसानां दे इस धरने दे विच एक किसान दा मोबाइल गुम होण दी खबर सामने आई है, जिसकी कीमत 1.5 लाख सी ते इह फोन आईफोन 11 मैक्स प्रो सी। ते दोस्तों, इस नूं जवाब दिंदे हुए जस्सी जो कि फेमस पंजाबी सिंगर ने, उन्होंने लिखा कि शायद तुहानूं पंजाबियों की आन मान ते शान बारे कोई अंदाजा नहीं है कि पंजाबी किस खुले सुभा ते खुले दिल दे मालक ने। सो दोस्तों, तुसी इस सारे मसले बारे की कहोगे, अपने विचार कमेंटा दे विच जरूर दसना। दोस्तों, उत्थे ही एक फोटो सोशल मीडिया ते काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है जो कि एमी विर्क की है, जिन्होंने कि अक्षय कुमार दे नाल फोटो अपने सोशल मीडिया अकाउंट ते शेयर की है। दस दी है कि एमी विर्क अक्षय कुमार दे नाल एक फिल्म दे विच काम कर रहे ने, ते उत्थे ही अक्षय कुमार पंजाब दे नाल संबंध होने दे बावजूद भी हाले तक किसानी संघर्ष बारे, किसानां दी सपोर्ट बारे ते पंजाब दी सपोर्ट बारे कुछ भी नहीं बोले ने। ते ये भी अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि जिवें सब नूं पता ही है कि एमी विर्क पहले दिन तो ही किसानां दे इस संघर्ष दे विच जुड़े हुए ने, ते ओह अक्षय कुमार नूं जरूर इस बारे समझाउणगे कि आखिर किसानी संघर्ष पंजाब दी होंद बारे है। ते दोस्तों, तुसी एमी विर्क दे बारे की कहोगे, अपने विचार कमेंटा दे विच जरूर दसना। ते नाल ही उन्हां स्टार्स बारे भी अपने विचार जरूर ड्रॉप करना जो कि पंजाब दे नाल संबंधित होकर भी हाले तक संघर्ष बारे कुछ भी नहीं बोले, अपने सिर्फ लालच करके जां फिर अपनी कुर्सी बचाउण करके। सो दोस्तों, हुण दे अपडेट्स की लड़ी दे विच इन्ना ही, पर आपां मिलांगे जल्द होर ताजे अपडेट्स दे नाल। तुसी उन्ने समय तक लई बने रहो लिमिटेड ज्ञान दे नाल। ते पंजाबी म्यूजिक अते फिल्म इंडस्ट्री तो इलावा किसानी मोर्चे, किसानी संघर्ष अते होर सोशल न्यूज़ सब तो पहला देखने दे लई हुणे सबसक्राइब करो अनलिमिटेड ज्ञान ते स्वैग पंजाब टीवी, ते नाल वाली नोटिफिकेशन बैल ते जरूर क्लिक कर लेना ताकि साडी हर एक नवी वीडियो का नोटिफिकेशन तुहाडे तक पहुँचे सब तो पहला। सो दोस्तों, हुण सानू दिओ इजाजत, मिलांगे जल्द। थैंक यू, धन्यवाद।